Hey guys, good afternoon and welcome back to my new vlog. Hope you're doing great. तो कैसे आप लोग उम्मीद करता हूँ सब सही होंगे। तो गाइस बहुत दिन हो गए ब्लॉग नहीं डाला, वीडियो नहीं डाला यूट्यूब पे। तो सोचा आज एक वीडियो बना ही लेते हैं। कुछ काम है आज वो करना है। मतलब आज अभी मेरे बैग में थोड़ा थोड़ा इनिशियल में थोड़ा मिसिंग दे रहा है, पता नहीं क्या है। उसे आज बनवाना है, चेक करना है। तो आज उसे बनवाएंगे, फिर हम जाएंगे SOS। फिर उसके बाद शाम को साइकिल चलाने के लिए जाएंगे अगर टाइम मिलेगा तो हाँ गाइस। एंड कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि ब्लॉग कब आएगा, ब्लॉग कब आएगा। तो हाँ गाइस, आ गया है ब्लॉग। एंड मैंने इससे पहले भी 2 ब्लॉग बनाए थे जो मैंने पोस्ट नहीं किया। मतलब क्या वो पता है, एक ब्लॉग मैंने बनाया था जब चिलिंग गए थे आ, हम 3 बाइक थे, हमारे दोस्त क्लासमेट्स। तो उस टाइम पता नहीं माइक का कुछ इशू आ गया था। मतलब ब्लॉग तो बन गया था बट पूरा वो था, आवाज़ सही नहीं था, वॉइस विंड का नॉइस बहुत आ रहा था, तो मैंने डिलीट कर दिया। तो उसके बाद एक और ब्लॉग बनाया था जब लद्दाख में, लेह में बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुआ था। तब हम साइकिल चलाने के लिए गए थे बट शाम को दिन भर से ही चल रहा था, मेमोरी और कैमरा सब कुछ। बट शाम को मेमोरी ने फॉर्मेट करो ऐसा कुछ बोल रहे थे, ओपन नहीं हो रहा था मेमोरी। तो उसकी वजह से पूरा मैंने ट्राई किया बिना फॉर्मेट किए कुछ करने का, बट नहीं हुआ। तो आखिर में फॉर्मेट करना पड़ा। गाइस इतना अच्छा ब्लॉग था ना वो, क्या ही करे। उसमें बहुत अच्छे अच्छे शॉट थे हमारे। तो अब कुछ नहीं कर सकते, अभी चलते हैं सौरभ भैया के पास, बनवाते हैं अपना बाइक। एंड मैंने स्पीडोमीटर और उसका वायर मंगवाया था, अभी तक नहीं पहुंचा। अब मैं क्या करूं। एंड ये इंजन लाइट आ रहा है ना, वो वही स्पीडोमीटर का लाइट है। स्पीडोमीटर का एरर दिखा रहा है, मतलब स्पीड नहीं दिखा रहा है, तो इंजन कुछ सेंस हो रहा होगा ना। तो ऐसा मैकेनिक सौरभ भैया ने तो बोला। जब मैं यहाँ से दिन में मैं कहीं गया था ना मैकेनिक के पास फिर से, तो अभी जब मैं वापस आया था तो यहाँ पर बहुत सारे पुलिस थे यार आजकल। बहुत वो है स्ट्रिक्ट। अभी मेरा लाइसेंस भी नहीं बना है, बस इसी अप्रैल में मैं बनाऊंगा, क्योंकि अप्रैल में मैं और मतलब ऐसे तो मैं 18+ हूँ बट वो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से नहीं बना, इसीलिए। आज यहाँ पर कुछ हो रहा है, पता नहीं क्या है। चलो गाइस, लेट्स एंजॉय। पता नहीं यार सॉन्ग कैसा आ रहा होगा मुझे, आई होप बस अच्छा हो। वो तो पूरा मजा ही नहीं आता नहीं तो ब्लॉग में। हम पहुंचने वाले हैं सौरभ भैया के पास।
अपना वाला। हेलो भैया, हेलो जी हेलो। हाँ तो वैसे अभी मैं स्कर्जोलिंग तक आया था कुछ खरीदने के लिए, बट अभी दुकान बंद है। तो मैं सोच रहा हूँ कि अभी एसओएस चला जाऊँ, क्योंकि अभी थोड़ा टाइम है एंड भैया भी थोड़ा बिजी हैं। रेक्सिन हॉस्पिटल भी आने वाला है। अभी मुझे पहले कॉलर नहीं देखना पड़ेगा। कॉलोनी पे देखते हैं कि वो टोटल बॉडी क्लीनर है कि नहीं। दुकान खुला है कि नहीं, बंद है। बंद है यार यहाँ तो अभी चलते हैं फिर सिग्नेचर को लेने के लिए। यार आजकल मौसम, यार मुझे इस टाइप का मौसम बिल्कुल पसंद नहीं है, क्लाउडी। मैंने आपको बोला भी था बहुत बार। सुबह लग रहा था कि थोड़ा थोड़ा मतलब धूप आएगा, बट अभी फिर से क्लाउडी हो चुका है। अब क्या करूं, कुछ नहीं कर सकता मैं। कल परसों, परसों के बाद क्या आता है, नरसू। 3 दिन, 2 दिन, दो दिन के बाद हमारा हिंदी एग्ज़ाम है। तो हाँ, कल से इसके लिए अच्छी तरह से थोड़ा पढ़ाई करना पड़ेगा। चैप्टर वैप्टर तो मैंने सब देख लिया, बट थोड़ा वो है, पोएम में मुझे थोड़ा याद नहीं रहता। एंड हिंदी में तो मुझे इतना स्पेलिंग मिस्टेक होता है ना, क्या बोलूँ मैं। हाँ, स्पीडो में जो बन जाएगा तो मज़ा आ जाएगा यार। एंड मुझे ये भी लगवाना था, मैंने ये अमेज़ोन से लाया था 350 का। इस पर चार्जर भी साथ है, होल्डर। इसको मतलब अभी वायरिंग करना है इसका। एंड यार एग्ज़ाम को तो मैंने बस 20 जैसे कुछ दिन हैं, उसके बाद तो मुझे तो सोच कर ही मज़ा आ रहा है। बट मैं कंफ्यूज हूँ यार, ये ड्यूक लेकर जाऊँ क्या मैं हिमालयन, मतलब अगर ड्यूक तब तक सेल हो जाएगा तो मैं हिमालयन ले लूँगा, बट उस वक्त सेल नहीं हुआ तो मैं क्या करूँ, ड्यूक लेकर जाऊँ या हिमालयन एक रेंट पे लाऊँ, देखना पड़ेगा। एंड इसका अभी मैंने वो ऑस्टिन रेसिंग एग्जॉस्ट भी हटा लिया ना, वो मफलर। अभी टिकट वो है, मतलब कैसेटी कन्वर्टर सब कुछ है, बस एग्जॉस्ट नहीं है। तो इसका साउंड और भी ज़्यादा मतलब बेस जैसा हो गया है, बहुत अच्छा सा, और भी अच्छा सा मज़ा आ रहा है। मतलब इसमें बहुत बेस है ना, नहीं तो वो बदला आवाज़ मुझे पसंद नहीं आ रहा है, वो छपरी जैसा लगता है, तो इसलिए। एंड माइक का साउंड आई डोंट नो कैसा है, मेरे हिसाब से तो अच्छा होना चाहिए। प्लेसमेंट भी मैंने अलग जगह पे किया है, एंड मैं दोनों माइक यूज़ कर रहा है। एक मेरे जेब में है, मतलब उससे क्या होगा, एग्जॉस्ट का साउंड भी आएगा, मतलब ब्लॉक में तो बाहर का साउंड आएगा। एंड एक माइक यहाँ में जो बोल रहा हूँ हेलमेट के अंदर, मेरे पास वो वायरलेस माइक में दो था ना, तो इसीलिए अभी मैं वहाँ पर जाऊँगा, कुछ वीडियो शूट करूँगा, क्योंकि एडवेंचर स्पेल 10 मिनट के लिए, मतलब उसमें थोड़ा काम है, तो 10 मिनट में वो उसका काम हो जाएगा, तब तक मैं चलता हूँ यार। जब से बाइक लिया ना, तब से पेट्रोल में इतना पैसा जाता है, मतलब ज़्यादातर तो पापा ही रहते हैं, फिर मेरे पास जब होता है मैं इसी में डाल देता हूँ। मैंने हाईएस्ट अभी तक 500 का ही डाला है पेट्रोल। इस रोड से मैं पहली बार आ रहा हूँ यार, देखते हैं क्या है।
टायर भी ट्यूबलेस बनाना है। अभी हमारे मेन सब्जेक्ट तो सब बाकी है यार, हमने बस 2 सब्जेक्ट दिया है, इंग्लिश और फिजिकल एजुकेशन। अभी इसके बाद 2 दिन के बाद हिंदी, फिर क्या इकोनॉमिक्स, फिर उसके बाद क्या है, इको के बाद शायद पोल साइंस। हाँ, इको पहले है, पोल साइंस पहले है, मुझे पता नहीं है, देखना पड़ेगा। उसके बाद 10 दिन का छुट्टी है, 10 दिन जैसे का। उसके बाद 1 अप्रैल को हिस्ट्री का एग्ज़ाम, लास्ट एग्ज़ाम। ये तो यहीं तक जा रहा है गाइस, यहीं तक। इससे कहाँ जाने का रास्ता है शायद, मुझे पता नहीं चल रहा यार। रोड भी अजीब सा है। एक 360 मारते हैं। और वहाँ से जहाँ से व्यू अच्छा दिखेगा वहाँ पर वीडियो बनाते हैं रील्स के लिए। मैंने अपने इंस्टाग्राम पे एक दूसरा चैनल भी खोल दिया है, मतलब जहाँ पर मैं अपना बाइक के कंटेंट डालूँगा, रील्स वगैरह। वैसे चिल करने के लिए इस साइड मज़ा, मतलब अच्छा जगह, क्योंकि है ना यहाँ पर, वहाँ थोड़ा सुनसान सा है ना, ऊपर भी है, मज़ा है, मतलब दोस्तों के साथ आना होगा तो अच्छा है। खाली खाली भी है। अब बाइक कैसे लगाऊं यार, ऐसे लगाऊं या एंड बैटरी भी नया ले लिया है मैंने, पुराना वाला जब मैंने दिसंबर में वो लिया था ना, खराब हो गया था तो वारंटी में था तो मिल गया। या एंड बाइक को देखो यार कितना गंदा है, वो स्नोफॉल की बाद पूरा हो गया था, रोड पे पानी आ रहा था तो ये सब हो गया। उसका कॉल भी आ रहा है। वो तो पहुंच चुका है गाइस, फटाफट रील शूट करते हैं फिर निकलते हैं। तो गाइस अभी रील शूट कर लिया है, तो चलो रिक्सिन हॉस्पिटल भी रेडी, मतलब निकल चुका है, भी हम सभी गेट पर पहुंच चुका है। चलो गाइस, क्या हम रोड पे 360 मार सकते हैं? लेट्स चेक इट आउट। नहीं यार, बहुत ज़्यादा ग्रिपी है, ग्रिपी। नहीं हो रहा। व्हीली ट्राई करते हैं, व्हीली। ओह, ये वाला था ना सबसे, मतलब मेरा ज़्यादा पॉप अप हुआ जहाँ पे मैंने आज तक ट्राई किया है। एक बार फिर से मज़ा लास्ट। हाँ, यहाँ पर तो डाउन ही देना तो हमेशा अच्छा हो जाता है, डाउन ही तो। साइकिल पर विधि और इस पर विधि बहुत मतलब अलग है, दोनों ज़मीन आसमान का फर्क है। बस ब्रेकिंग का थोड़ा सेम है, कंट्रोल मतलब उससे तो पैडल और ब्रेक से कंट्रोल किया जाता है ना। मतलब ज़्यादा पीछे होंगे तो ब्रेक मारते हैं, मतलब पीछे गिरने का डर हो तो, और ज़्यादा आगे हो जाएगा तो वो पैडल मारते हैं। मतलब इसमें भी सेम तो है, बट इसमें एक्सीलेटर डालना पड़ेगा आगे होगा तो, और ज़्यादा पीछे होगा तो क्या ब्रेक। बट क्या है ना, इसमें अगर गिरेंगे तो बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा, वो है। साइकिल में क्या है, कुछ नहीं हो। Oh my God.
There he is, guys. फिश स्नैप बना रहा है. राइडर. Look, that's it. जीवन था. हाँ. तो वैसे भी पहुंच गए हैं हम. SOS Bandung Sachen, die sagst du nicht? Die sagst du Bandung Sachen, SOS die Bandung Sachen. Чего-то. А зачем песня? Что? Могу. Жолом сарянты şey yok yakın bakın. Yan şey yok lu joglam sarjiyor. Çıpat. आराम से क्या होता है आराम से. ओके बाय बाय. लाख मिनट देख ऐसे ऐसे. 집에 가는. 보통 직장이나 바자라. 또 많이 지시. 야 봐야 돼. 바이. Total body cleaner dot. Dixon. Medley.
Kurt puta dang dai tanok. Dai thalwe nok pa. Lam guna ma chu ma pom. मोटू लेनो भाई Ole. तो गैस फाइनली बाइक का तो बन गया, स्पीडोमीटर भी बन गया है। हाँ, एंड ये भी लगवा लिया इसका केबल भी। अब हम बाइक पे भी चार्ज कर सकते हैं अपने फ़ोन को, या जो भी हो, गोप्रो बोल रहा हूँ कि एक्शन कैमरा। अब सब कुछ हो गया, मिसिंग करना भी वो हो गया। मतलब मैप सेंसर एक अंदर आता है जो इंजन में जितना एयर इनटेक होता है उस वो सेंस करके वही एसी वैसी कुछ करता होगा, वो क्लीन किया, उससे मिसिंग हो गया, मतलब फिक्स हो गया। बस अभी धोने के लिए ले जाना है, बाकी अभी सब कुछ ठीक है बाइक में। अब हम रेडी है एडवेंचर के लिए। तो अभी बस गाइस, अभी क्या करें, देखते हैं घर पे जाकर। लाइक कंचो का कॉल आ रहा था, वो बोल रहे थे कि साइकिल चलाने के लिए चले क्या, तो देखते हैं। हो गाइस, तो मैं निकल चुका हूँ साइकिलिंग के लिए। GoPro भी लिया है एंड चेस्ट माउंट भी लिया है, वो बाद में लगाते हैं जब डाउन हिल आएंगे तब। तो चलो गाइस, अभी चेक करो व्यू आज का, कुछ ऐसा है। साइकिल भी बहुत ही गंदा है अभी। तो गाइस अभी मैं बाज़ार पहुंच चुका हूँ, कंचो भी पहुंच चुका है। ये चिप्स खा रहे हैं, पता नहीं ये क्या है। ये देखो गाइस, अभी हम थोड़ी देर में ऊपर जाने वाले हैं ये ख़त्म करके साइकिलिंग पे। तो चलो। हो तो गाइस अभी लंदन स्कूल साइड पहुंच गए हैं एंड यहाँ पर थोड़ा रील शूट किया साइकिल पे। हाँ, एंड वहाँ पर है कंचो। अभी हम जा रहे हैं ऊपर, फिर वहाँ से जाकर सिमो जाएंगे, वहाँ पर बैठेंगे, कुछ खाएंगे। हमारे पास कुछ है, दुकान से लाया था छुसपा से। एंड ये देखो हमारा स्कूल, जहाँ हमारा मतलब वो ख़त्म हो गया है सफ़र 12th तक का। अगर पास हो गया हो तो पता नहीं, अभी देखते हैं। पास तो हो जाऊंगा यार, लेट्स गो। तो गाइस अभी अंधेरा हो चुका है लगभग, एंड चेक आउट द व्यू गाइस, लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल। स्नो के साथ तो और भी अच्छा लग रहा है। अभी हम जाने वाले हैं सेमो, वहाँ पर बैठेंगे, फिर देखेंगे यार। एंड आज मैं घर पे जाने वाला हूँ, शायद कंचो के घर रुकने वाला हूँ, तो देखते हैं। ओ ब्रो, कैसा लग रहा है? तो वहीं से अभी पहुंच गए हैं सेमो, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर एक दो गाड़ियाँ हैं, लोग हैं, ये खाते हैं कॉर्न पफ टमेटो सालसा। हेलो, चेक करो गाइस, साइकिल का हाल बुरा है। तो गाइस अभी हमने जो खाना था खा लिया, पानी वानी पिया, थोड़ा यहाँ पर वीडियो शूट किया, एंड अभी हम वापस जा रहे हैं। तो यहीं पर सोचा कि ब्लॉग को एंड करते थे। तो हाँ गाइस, इस ब्लॉग में ही था। एंड अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। हम 2000 सब्सक्राइबर्स के बहुत करीब है, बस होने वाला है। एंड पिछले वीडियो में बहुत सारा प्यार दिया आप लोगों ने, थैंक यू। तो हाँ गाइस, इस ब्लॉग में ही था।